भाई लोग जैसा कि आपको एक वीडियो में दिखाया था, देखिए इधर कितना गंदा पानी आ रहा है, बहुत गंदा पानी आ रहा है बारिश का। और देखिए यहीं से एक कुआं है, यहाँ से एकदम साफ़ पानी आता है पीने के लिए। ये देखिए वहाँ नीचे से निकल रहा है, जहाँ पे लोग आते हैं बनाने खाने तो यहीं से पानी का इस्तेमाल करते हैं। और ये काफ़ी शुद्ध पानी है, लोग इसी को पीते हैं। और इधर कुछ चट्टान टाइप है, लोग इसके नीचे बनाते खाते हैं। देखिए अगर बारिश भी हो तो कोई दिक्कत नहीं होता है। कुछ लोग बैठे हैं और कुछ लोग इधर धुआं अपना सुलगा रहे हैं। तो ये हमारे डोंगिया बंधा की काफ़ी खूबसूरत जगह है। आप देखिए लोग इधर नहा भी रहे हैं, छोटा सा झरना भी है, वाटरफॉल, जो कि बहुत ही आनंद आता है नहाने में। आप ये देख सकते हैं वीडियो के माध्यम से।